पानीपत के रास्ते अमृतसर से आने वाली, आगरा कैंट भोपाल के रास्ते नांदेड़ को जाने वाली प्लेटफॉर्म नंबर 4 से चलने को तैयार है। हम आपकी सफल, सुखद एवं मंगलमय यात्रा की कामना करते हैं। May I have your attention, please? 12716 Sachkhand Express From Amritsar via Ambala Cant, Panipat to Nanded via Agra Cant,